भाई प्लीज इस वीडियो को भाई स्किप मत करना भाई, प्लीज यार आप लोगों को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ भाई, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना भाई। भाई मैं आपको बड़ा भाई या फिर छोटा भाई समझ के भाई एक ही बात बोलना चाहती हूँ यार, मैं भी तो एक लड़का हूँ भाई, एक लड़के को क्या सपोर्ट नहीं मिलता है भाई आज की कम्युनिटी पे भाई यार। भाई इतना मेहनत से वीडियो बना रहा हूँ, इसके बाद ठीक से व्यूज भी नहीं आ रहे भाई, वीडियो बनाना आज से भाई छोड़ दूंगा भाई, प्लीज यार एक सपोर्ट ही तो करो यार प्लीज भाई। इतना मेहनत करके वीडियो बनाने के बाद भी किसी का सपोर्ट नहीं मिलता है भाई, सबसे बड़ा दुख तो भाई यहीं पर ही लगता है भाई, प्लीज यार सपोर्ट कर दो यार।